दुनिया रेन जतो खन बुद्धिमान प्राणी दको हुयुग कना मानुष मतलब अबो हड़ जहाँ लेका ना प्रॉब्लम को हुयुग सॉल्यूशन को पांजा उडुंग सदरा। लेकिन दुनिया रे कुछ निंका प्राणी मेना कोआ जहाँ दो आकोते उपाय बाको ओडोंग दाड़ेया। लेकिन प्राकृतिक उनको जीव कुछ खोबिया एम दोहा को कना। जैसे कि भूमिकंप हुयुग माड़ांग रे अबो हड़ को बाड़ाय लेनखान निर्दिष्ट जगह को सेनोआ। लेकिन बिंग मतलब सांप भूमिकंप जगह खन 121 किलोमीटर सांगिन खन गे बाड़ाय दाड़ेया को और ओना हो 5 दिन माड़ांग रेगे। नोआ फैक्ट चिलका पे बुझाओ के आजम कते जदि को कुसी का कान लाइक तबन पे और चैनल सब्सक्राइब द आलोबन हिडिंग जोहार गे।